प्यारे बच्चों, देखो एप्पल। एप्पल को हिंदी में सेब कहते हैं। ये मीठा और सेहतमंद फल है। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो। मैंगो को हिंदी में आम कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट होता है। प्यारे बच्चों, देखो बनाना। बनाना को हिंदी में केला कहते हैं। ये ऊर्जा देने वाला फल है। प्यारे बच्चों, देखो ऑरेंज। ऑरेंज को हिंदी में संतरा कहते हैं। ये विटामिन सी से भरपूर होता है। प्यारे बच्चों, देखो ग्रेप्स। ग्रेप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं। ये छोटे और मीठे होते हैं। प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल। पाइनएप्पल को हिंदी में अनानास कहते हैं। ये खट्टा मीठा होता है। प्यारे बच्चों, देखो पपाया। पपाया को हिंदी में पपीता कहते हैं। ये पाचन के लिए अच्छा होता है। प्यारे बच्चों, देखो वाटरमेलन। वाटरमेलन को हिंदी में तरबूज कहते हैं। ये ठंडक देता है। प्यारे बच्चों, देखो ग्वावा। ग्वावा को हिंदी में अमरूद कहते हैं। ये बहुत पौष्टिक होता है। प्यारे बच्चों, देखो पोमीग्रेनेट। पोमीग्रेनेट को हिंदी में अनार कहते हैं। ये खून बढ़ाने में मदद करता है। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी को हिंदी में स्ट्रॉबेरी कहते हैं। यह लाल और स्वादिष्ट होती है। प्यारे बच्चों, देखो ब्लूबेरी। ब्लूबेरी को हिंदी में ब्लूबेरी कहते हैं। ये छोटा और मीठा होता है। प्यारे बच्चों, देखो चेरी। चेरी को हिंदी में चेरी कहते हैं। ये रसदार और मीठी होती है। प्यारे बच्चों, देखो पेयर। पेयर को हिंदी में नाशपाती कहते हैं। ये मुलायम और मीठा होता है। प्यारे बच्चों, देखो पीच। पीच को हिंदी में आड़ू कहते हैं। ये रसदार फल है। प्यारे बच्चों, देखो प्लम। प्लम को हिंदी में आलू बुखारा कहते हैं। यह खट्टा मीठा होता है। प्यारे बच्चों, देखो कीवी। कीवी को हिंदी में कीवी कहते हैं। यह विटामिन से भरपूर होता है। प्यारे बच्चों, देखो कोकोनट। कोकोनट को हिंदी में नारियल कहते हैं। यह पानी और गूदा दोनों देता है। प्यारे बच्चों, देखो लीची। लीची को हिंदी में लीची कहते हैं। ये मीठा और रसदार होता है। प्यारे बच्चों, देखो ड्रैगन फ्रूट। ड्रैगन फ्रूट को हिंदी में ड्रैगन फ्रूट कहते हैं। ये दिखने में अलग और स्वादिष्ट होता है। बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।